गोटे बहुत स्वप्न थिला ए जगह आसिया पई फाइनली गाइस मो जगह रे पहुंची छी तो एटा के बहुत नहीं पॉसिबल हेची से होची ये मनुष्य जे हम ताको एक्चुअली मो आनी छी ए चुतिया सरला को ये तो एरिया टा के देखिनी तो गाइस आसंतु मो देखा पई कहूची एटा रे माने हम ओडिसा रो बहुत बहुत लोग आसंती बुलिया पई ओडिसा बाहर करे ओडिसा रो तो प्राय आसंती नी काई ना हम एरिया को बहुत लोग आसंती एजा फील करिया पई मोटा है कि आसंती किंतु एजा को आसंती से माने तो थैंक्स टू ऑल क्रेडिट गोस टू आवर विलेज पांगाली मानंद दादर ससुर गाँ लोक मान को जो माने एते परिश्रम करी ए रास्ता को ए प्रकार बनै छथि सेति समस्त को थैंक यू भाई साइड देखा पहाड़ पर्वत देखा एते परिश्रम को सान बनै छथि आ पाक पाक भाई भाई आगो आगो तो एमिति लोक मान को एमिति किस्मत किसी कम मिले किंतु आई एम प्राउड टू बी इंडियन आर्मी जन्म ग्रहण कर बहुत गणित मन कर सुलुमार गर्भ जन्म होगी दारिमार क्रेडिट नौ जा जा से तलो जा मोबाइल ऊपर रोज फाइनल जस्ट आम भावुलु गोटे बहुत दिन पर जगह को आसू आसू आज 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 आम प्रोग्राम भी नाला जे ये आसू सडनली हठात प्लान चेंज तो आम आसी पहुंची जाइचु से जगह दारिंगबार वाटरफॉल जोड़ा कि अच्छी पांगाली रे तो इम्पोर्टेंट कथा कहूँ चाहूँगी ए जगह को बहुत लोग आम ओडिशा खाली ओडिशा बाहर बहुत लोग जगह आसुँच बट आम दारिंगबार खाई आज जगह पहुंचीचु आउ गोटे फ्रेंड्स लोक मैंने जी भी कहे जगह को जातु ना भल ना डेंजरस अच्छी कि डेंजरस थे भी जगह बहुत सुंदर आउ बहुत सुंदर तो बहुत भल लगुच भी खाली ये देखिकी केयरफुली आसवे आउ रड एठी जदी गड़ खसी गला आपण सीधा जाई से तळे पाइबे देखो आम ये जस्ट टिके देखा जाऊँ आम आहरी से पाख जीव आपको देखू सब भ्यूटा देखो केमिया रोड रे आम आसचु आउ केते कष्ट आसचु आपण आसतु ए जगार माने उपभोग करूँ ये सौंदर्यर खाली एतिकी कि जे बी केयरफुल कहीं ना यू खसी गले डायरेक्ट आपण मरीजे से मरियार संभावना गड़ खसी गला भितर गोटे छुटिया मुसाटा पशिगला गाइस से गात पशि जाइए तो फाइनली आम 10 तो भाई फाइनली आम पहुंची जाइए से जगह को जो जगह हूँ वाटरफॉल भाई माने देखु यही से वाटरफॉल वाओ भाई वाओ केते सुंदर देखा दूर रू आम से पाख जीव आप सब देखू देखु एमती रास्ता आम आसचु तो भाई दूर तो बहुत समस्त आस जगह को बहुत सुंदर है बहुत भल लगुच प्लीज सांग मैंने बहुत बहुत भल आसवे आमे दारिंगबाड़ी पिला बट आम के पाखर थी जगह आसी पार नु आज आम पहुंचीचु आसबार भी सडनली एटा प्रोग्राम नथिला सडनली आम हठात आसिलु ए जगह को तो गाइस that is the waterfall in our Pangal waterfall. So please guys, I want to request everyone, please come to here and see this waterfall. This is the awesome, beautiful, जबरदस्त waterfall. तो सांग माने देखंतु केते सुंदर देखा जाउ वाटरफॉल बहुत भलो होई बहुत भलो एते सुंदर कि जे कोन पानी दिए कम आउ किंतु तो व्यू तमे बहुत भलो बाटे उठै पारि आमे तळो भी जीवो देखंतु तळो रोड अछि एडी सब रोड अछि आमे जीवो आमे ए रोडटा देई आसलु सांग माने एते डेंजरस रोड देखंतु टिके आसीबे बी केयरफुल लोक माने एठी भी आछथि ए रोड देखछथि एठी भी आछथि देखंतु आउरी भी तळो जिया पड़ियो तो गाई देखि जा पड़ी आमर यूट्यूबर आपण आमको एमती भल पाइबा सब था आपण आम वीडियो लाइक सब्सक्राइब कमेंट करूँ सांग मैंने केमी वीडियो आउ कहतु वीडियोटा केमी आपड़ जब आम वीडियो लाइक सब्सक्राइब कमेंट देवे आम नेक्स्ट वीडियो आपण नहीं आसो तो चैनल ना हूँ ग्लाडी द भेर तो फ्रेंड्स
फाइनाल आम वाटरफल पहुंची जाइछु गोटे कथा कहि आपण जगह आसंतु फील करंतु जगह केने लागुची तो जदि वीडियो भल लागि तो लाइक करे शेयर करे सब्सक्राइब करे चैनल ना होची ग्लाडी द ब्रेव जय हिंद la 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 la